दोस्तों ये जो BS6 की स्कूटी आती है ये बहुत हल्की होती है। थोड़ा भी इसमें धक्का लगता है तो बिल्डिंग छटक जाती है। तो वही आज मैं बनाने वाला हूँ। अगर आपकी भी स्कूटी ऐसा है तो आप कस्टमर के आप भी ऐसा बनवा सकते हो दुकान पर जाके। तो ऐसे खोल लेना है। 10 नंबर के बोल्ट लगे होते हैं और 2 एल इंची का बोल्ट लगा होता है। हालांकि मैं अच्छे से वीडियो नहीं बना पाया हूँ, पर थोड़ा बहुत मैं दिखा सकता हूँ। तो ऐसे आप खोल सकते हैं और खोलने के बाद इसे निकाल लें और इसको निकाल कर गैस वेल्डिंग ही कराएं। इलेक्ट्रिक वेल्डिंग इसमें नहीं चलेगी। और फिर लाकर फिर वैसे ही फिट कर दें। तो आप देख सकते हैं इसको हमने निकाल लिया और वेल्डिंग भी करा लिया। बीच में मैं नहीं बना पाया वीडियो ऐसा। अब इसको हम फिट कर देंगे। टाइम ना रहने के कारण मैं वीडियो नहीं बना पाया हूँ।